हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सबका मेरी रसोई मेरी लाइफ में। तो फ्रेंड, आज हम बनाएंगे सर्दियों के लिए बहुत खास नुस्खा। तो जैसे कि सर्दियों में हमारे साथ क्या होता है, ठंड लग जाती है या खांसी जुकाम सर्दियों में ज़्यादा बढ़ जाता है, ज़्यादा करके बच्चों में और जो हमारे बड़े बडेरे हैं उनके। तो जैसे हम भी काम करते हैं, कभी ठंडा कभी गर्म पानी में हाथ देते रहते हैं, हमें भी खांसी जुकाम की शिकायत हो जाती है, गला खराब हो जाता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा गुड़ लिया है, एक डली, लगभग मेरे ख्याल से 10-20 ग्राम गुड़ होगा। तो यहाँ पे एक टुकड़ा मैंने अदरक का लिया है, 4 मैंने यहाँ लौंग ली है, 2 इलायची, एक जो हमारी मुलेठी की लकड़ी होती है वो ली है, थोड़ी सी यहाँ पे मैंने अजवाइन ली है, थोड़ा सा नमक, और एक चीज़ जो हमारे घर में अक्सर ही रहती है, हम पूछते भी हैं, और एक औषधि भी है, वो है हमारे घरों में तुलसी। इसको भी हम डालेंगे, इसमें से हम लेंगे 4 से 5 पत्ते। तो यहाँ पे हमने 4 से 5 पत्ते तुलसी के ले लिए हैं। अब यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करेंगे, तो यहाँ पे फ्रेंड मैंने आधा कप पानी लिया है, इसको हम बॉईल होने के लिए गैस पे रखेंगे। यहाँ पे मैंने आधा कप बॉईल होने के लिए गैस पे रख दिया है। और यहाँ पे जो हमारे तुलसी के पत्ते हैं उनको हम 2 या 3 हिस्सों में कर लेंगे। ये देखिए टुकड़े कर दिए। और जो यहाँ पे हमने मुलेठी के ये लिए थे, मुलेठी की लकड़ी है जो, उसको हमने तोड़ के टुकड़ों में ले लिया। और यहाँ पे हमने लौंग इलायची, इसको भी हम हल्का कूट लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हमने सारी चीज़ें इसमें डाल दी, नमक, अजवाइन, लौंग, इलायची, अदरक तो हमने डाल दी हैं, और तुलसी भी डाल दी है। तो अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च, हल्की सी डालेंगे, ज़्यादा नहीं, हमारे गले के लिए बहुत अच्छी होती है काली मिर्च भी, मुलेठी की लकड़ी के साथ साथ। और जब भी ठंड में हमारा ज़्यादा करके गला ही खराब होता है तो उसके लिए। और अब हमें यहाँ क्या करना है, इसको रखेंगे हम परले वाले गैस के ऊपर इधर, और इसको हम लो फ्लेम पर ही पकने देंगे। यहाँ पे मैं एक पतीला रख लेती हूँ, छोटे वाला, ये यहाँ पे मैंने रख लिया है। अब इसमें मैं डालूंगी दूध। तो चाहे तो आप छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं, और जो छोटे बच्चों को जो मम्मियाँ दूध पिला रही हैं, जिनकी नई नई डिलीवरी हुई है, वो भी इसको पी सकती हैं, ताकि बच्चों को भी ठंड नहीं लगेगी, दूध पिला रही हैं। तो ये गुड़ है, हमने यहाँ पे गुड़ लिया, इसको तोड़ लेते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ पे फ्रेंड हम इसमें गुड़ डाल रहे हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड हम दूध को बॉईल होने देते हैं। अब देखिए फ्रेंड, इसमें हमने गुड़ डाल दिया है, ये देखिए कितने अच्छे से, और एकदम अच्छे से हमारे सारे मसालों का इसमें जितना भी रसत है वो सारा निकल गया है इस पानी के अंदर। जब तक गुड़ इसके अंदर मेल्ट होता है हम इसको और पकाएंगे, ताकि और अच्छे से इसके अंदर सारा रस इनका सभी मसालों का निकल जाए। और जो बच्चे हैं, जो 5 साल से 10 साल तक के बीच के बच्चे हैं, उनको भी दे सकते हैं। और जो बच्चे स्कूल कॉलेज जा रहे हैं वो भी सुबह या रात को आके पीकर सो सकते हैं। पर एक चीज़ का ध्यान रखें, जब भी आप इसको, ये दवाई के जैसे होता है, जब भी आप इसको इस्तेमाल करें, पिए, तो उसके बाद आपने क्या करना है कि इसके ऊपर पानी नहीं पीना है। 1 घंटे तक आप पानी का गैप जरूर दें, 1 घंटे तक आपने पानी नहीं पीना है। तो बिल्कुल एकदम रामबाण है ये, बहुत ही अच्छा। मेरे घर में मेरे खुद पापा करते हैं ये, क्योंकि वो सुबह 4 बजे ड्यूटी जाते थे, तो वो हमेशा यही बनाते, अभी भी बनाकर पीते हैं। तो ये बहुत ठंड में सबसे रामबाण का काम करता है। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से उबल गया है, वहाँ पे हमारा दूध भी उबल गया है। अब इसमें हम दूध डालेंगे। दूध क्यों डालेंगे, दूध भी हमने बॉईल कर लिया है, दूध हम ठंडा नहीं डालेंगे क्योंकि गुड़ की है। तो इसमें हम इसको उतार कर नीचे, फिर इसमें हम दूध डालेंगे। दूध को इसीलिए हमने गर्म किया है, ताकि हम इसमें बाद में डाल सके दूध, वो फटे ना, इसलिए हमने इसमें दूध को भी बॉईल कर लिया है। यहाँ पे मैं 2 कप बना रही हूँ, 2 कप काफी है।
मैंने मेरे लिए और मेरी बेटी के लिए बनाई है ये। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने बिल्कुल भी पत्ती नहीं है इसके अंदर, हमने ऐसे ही बनाई है क्योंकि बच्चों को कहते हैं पत्ती थोड़ी कम ही देनी चाहिए। और ये हम एक दवाई के तौर पे ही बना रहे हैं इसको, तो इसमें हमने कोई पत्ती नहीं डाली है, हम इसको चाय की तरह ही बना रहे हैं, पर इसमें हमने पत्ती नहीं डाली। ये देखिए अदरक तुलसी के पत्ते बिल्कुल इनका रस अच्छे से निकल गया है इसके अंदर। और हम इसको थोड़ा सा और गर्म कर लेते हैं। इसको हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि ये फट जाएगी, गुड़ डाला हुआ है इसमें। तो यहाँ पे गैस बंद कर देते हैं और इसको कपों में छान लेते हैं। और फ्रेंड जब भी दे इसको थोड़ा गर्म ही दे, छोटों को दे या बड़ों को दे। छोटों को तो थोड़ा ठंडा करके दे, जो छोटे बच्चे हैं 5 साल से जो दूध पीते हैं। ये देखें, ये बनकर हमारी मसाले वाली चाय रेडी है। सर्दियों के लिए बिल्कुल रामबाण का काम करती है ये, बिल्कुल एकदम अच्छी बनती है और ठंड से हमें बचा कर रखती है। ठंड में एक बार तो आप ज़रूर इसको बनाकर पिए और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कैसी लगी। और मेरे चैनल पे आप नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें मेरे चैनल को। तो अगली वीडियो में मिलते हैं, धन्यवाद।